टोनी चिड़िया अपने घर में रहती थी। उसका घर घास से बना हुआ था, कर देखने में खूबसूरत था और स्वच्छ घर था। टोनी अपने घर की रोज साफ सफाई करती, झाड़ू पोछा लगाती है। अपने घर को सुंदर दिखाने के लिए वह अपने घर की तरह तरह की लाइट लगाकर सजाया था। टोनी चिड़िया के घर में एक पंखा था और एक टीवी थी। टीवी टोनी चिड़िया रोज देखती थी और मजे करती थी। टोनी चिड़िया अपने घर पर आने वाले सभी मेहमानों को अपने घर के बारे में बताती है और उसकी प्रशंसा करती है। सभी मेहमानों को टोनी चिड़िया का घर बहुत पसंद आता है। सभी लोग टोनी चिड़िया को बोलते थे कि हमको भी ऐसा एक घर बनाकर दो। एक दिन की बात है, टोनी चिड़िया रोटी बना रही थी। रोटी बनाकर वह पानी भरने के लिए अपने नज़दीकी तालाब के पास जाती है और घर के अंदर झूला चल रहा था। टोनी चिड़िया झूला बुझाना भूल गई थी और जब तक वह पानी भर के आई तब तक चूल्हे में भीषण आग लग गई थी। धीरे धीरे आग बढ़ने लगी और टोनी चिड़िया के घर में धीरे धीरे आग बढ़ने लगी। आसपास के घर वालों ने टोनी चिड़िया को आवाज लगाई, लेकिन टोनी चिड़िया पानी लेने के लिए गई थी, इसीलिए उसको पड़ोसियों की आवाज सुनाई नहीं दी। जब टोनी चिड़िया पानी लेकर वापस अपने घर पर आई, तब उसके घर में आग देखकर टोनी चिड़िया को चक्कर आ गए और बेहोश हो गई। टोनी चिड़िया के पड़ोसियों ने आज बूझकर टोनी चिड़िया को अस्पताल लेकर अस्पताल में टोनी चिड़िया को होश आया, रोने लगी, मेरा घर पूरा जल गया, अब मैं कहाँ रहूंगी, मैं क्या करूंगी। टोनी चिड़िया रोते रोते बोलती है कि मैं एक नया घर बनाऊंगी और उसने ठान लिया कि पिताजी के आने से पहले मैं एक नया घर बना लूंगी। थोड़े दिनों की मेहनत के बाद टोनी चिड़िया ने नया घर बना लिया और वह पहले से दिखने में भी अच्छा था। नया घर देख के टोनी चिड़िया बहुत खुश होती है और खुशी से झूम उठती है। थोड़े दिनों के बाद टोनी चिड़िया के पिताजी 4 धाम की यात्रा से वापस आ गए और देखा कि पुराने घर की जगह एक नया और सुंदर आलीशान घर था। यह देखकर टोनी चिड़िया के पिताजी बहुत बहुत खुश हुए और अपनी बेटी टोनी को आवाज लगाई, टोनी बेटा, यह घर किसका है। टोनी ने जवाब दिया, यह घर हमारा है पिताजी। टोनी चिड़िया ने अपने पिताजी को सभी बात बताई, क्या हुआ था, कैसे हुआ था और क्या गलतियों से उसका पुराना घर जल गया। फिर टोनी चिड़िया ने अपने पिताजी को नए घर के अंदर स्वागत किया और दोनों एक दूसरे को देखकर बहुत ही खुश हो रहे। टोनी चिड़िया के पिताजी ने टोनी को बहुत ही शाबाशी थी और बोला, वह बेटी, आज मुझे तेरे पर गर्व है और तूने समझ में हमारा नाम ऊंचा कर दिया है।